सीजन चल रहा है और पेरेंट्स जो हैं बहुत ज़्यादा परेशान हैं बच्चों की खांसी को लेकर। तो एक ऐसा टोटका है जो खांसी में इंस्टेंट रिलीफ दिला सकता है। आपको क्या करना है, 1 चम्मच शहद लेना है और उसमें 1 चुटकी नमक मिलाना है और उसे गैस पर रखना है। जब वो फट जाए, यानी शहद एकदम गर्म होके फट जाए, तो उसे हल्का हल्का करके बच्चे को चटाइए और ऊपर से आप गर्म पानी पिला दीजिए। जो बच्चे को बार बार धसका आ रहा है, जो कफ आ रहा है, उसमें उसे इंस्टेंट रिलीफ मिलना स्टार्ट हो जाएगा।